में पढ़ती हूँ। मेरे स्कूल का नाम उच्च प्राथमिक विद्यालय बहेरी बांधा है। मैं आज खांसी की दवा बताने जा रही हूँ। पहले हम पीपल की छाल लेंगे। अब हम पीपल की छाल को भूनेंगे। भुनी छाल को उसका पीसकर चूर्ण बनाया और फिर उसे शहद में मिला दिया और फिर उस रोगी को उसे चढ़ा दिया। रोगी को शहद मिला के सटा दिया। दो से खांसो एक बार। क्या आपको आराम मिला? आराम मिला। दवा खाने के बाद मुझे आराम मिला और इसे आप लोग भी बनवाइए और खाइए, आपको आराम मिलेगा।